You are watching Maulana Anees Bilgrami. Please subscribe. Also, don't forget to like, comment and share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وأكبره تكبيرا وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير حضرات علماء کرام مشائخ اعظام میرے دینی اور اسلامی بھائیوں بزرگوں پیارے بچوں اور خواتین ملت 15 روزہ اجلاس سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ الحمدللہ چھٹی نشست ہے جس میں ہم اور آپ شریک ہیں آج کا عنوان ہے اسلام اور وطن سے محبت میں کوشش کروں گا کہ اس اہم اور نازک موضوع پر کچھ ضروری معلومات آپ تک پہنچاؤں آپ دعا فرمائیں کہ اللہ رب العزت مجھے حق بیان کرنے کی توفیق بخشے میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا انشاءاللہ کہ اللہ رب العزت والجلال آپ کو ہمیشہ حق اور سچ سننے کی توفیق عطا کرتا رہے کہنے سننے سے کہیں زیادہ ہم سب کو اللہ تعالی عمل کرنے کی توفیق بخشے کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو انسان کی فطرت میں داخل ہیں انسانی فطرت کے بہت سارے تقاضے ہوتے ہیں کھانا کھانا یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے اب اس کا کسی بھی مذہب سے تعلق ہو پانی پینا اس کی فطرت کا تقاضا ہے اس میں دھرم اور مذہب کا کوئی دخل نہیں انسان کی نہ جانے کتنی خواہشات ایسی ہیں کہ جو اس کی فطری خواہشات ہیں اور انسان اپنی ان فطری خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ایک طرح سے اپنے اندر ایک ایسا جذبہ پاتا ہے کہ جب تک وہ فطری خواہش پائے تکمیل تک نہیں پہنچ جاتی اس وقت تک اسے راحت نہیں ملتی اسی فطرت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے کہ انسان جس مقام پر قیام پذیر ہو جہاں بھی وہ رہے تو اس کے قیام کی جو جگہ ہوتی ہے اس کی محبت اپنے آپ اس کے دل میں پیدا ہو جاتی ہے اس محبت کو پیدا کرنے کے لیے کسی خارجی محنت کی ضرورت ہی نہیں ہوتی یہ مضمون سمجھانے کے لیے کسی اجلاس کو برپا کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی وہ تو انسان کا فطری تقاضا ہے کہ جہاں وہ رہے گا وہاں کی محبت اس کے دل اور دماغ میں پیوست ہو جائے گی
इंसान तो इंसान रहे, कोई परिंदा अगर कोई घोंसला बनाता है अपने रहने के लिए तो उस परिंदे को अपने घोंसले से कितनी मोहब्बत हो जाती है। अगर वो परिंदा किसी इंसान को देख ले कि वो उसका घोंसला तोड़ने जा रहा है या उसके घोंसले को कोई नुकसान पहुंचाने जा रहा है तो इंसानी ताकत के बिलमुकाबिल बेशक वो परिंदा कमजोर है, लेकिन वो परिंदा अपना वतन, वही उसका मुल्क है, वही उसका वतन है, वही उसका घर है, उसको बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगा। उसे मालूम है कि जो हमारे मद्द मुकाबिल हमारे घर को तबाह करने के लिए आया है, मैं उसके बिलमुकाबिल बहुत कमजोर हूं, लेकिन जो उससे हो सकेगा वो करेगा जरूर, क्योंकि ये फितरत का तकाजा है। और वो इंसान हो या जानवर, फितरत के साथ जंग करने में आज तक कोई कामयाब नहीं हुआ, क्योंकि फितरत अपने साथ जंग करने वालों को कभी माफ नहीं करती। तो जब जानवरों का ये हाल है, परिंदों का ये हाल है, तो इंसानी फितरत में यकीनन ये बात दाखिल और शामिल है कि जहां वो रहे उस मकाम की मोहब्बत उसके दिल में फितरी तौर पे पैदा होगी, किसी ऐलान की बुनियाद पर नहीं, किसी इफहाम और तफहीम की बुनियाद पर नहीं। क्या अखबारात में कभी आपने ये इश्तिहार देखा कि अपने बेटों से मोहब्बत किया करो? क्यों नहीं देखा? क्योंकि इसकी जरूरत नहीं है। अपनी औलाद से मोहब्बत करना फितरत का तकाजा है। हर बाप हर मां अपनी औलाद से मोहब्बत जरूर करेंगे दोनों, यह समझाने का मैटर है ही नहीं। इसके लिए किसी खारजी मेहनत की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हर इंसान अपने फितरी तकाजों को जरूर पूरा करता है। तो जो इंसान का अपना वतन है, जहां वो रहता है, जो उसका अपना मकाम है, जो उसकी कयामगाह है, इन तमाम चीजों से मोहब्बत करना ये उसकी फितरत का तकाजा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जबल नूर की आखिरी चोटी पर बने हुए गार हिरा में अव्वलीन वही का नुजूल हुआ और आप अलैहि सल्लातु वस्सलाम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह के मकाम से बुलंद होकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम पर फाइज हुए हैं, और जबल नूर से आप उतर के मक्कतुल मुकर्रमा की तरफ जा रहे थे, रास्ते का हर शजर, उस राह का हर हजर, उस रास्ते के तमाम संगरेज़े मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम को कह रहे थे, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। शजर हजर संगरेजों का तो ये आलम है, उन्होंने पहचान लिया कि अब ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नहीं, बल्कि अब ये मोहम्मद रसूलुल्लाह जा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि अव्वलीन वही का नुजूल हो चुका था। घर पहुंचे, बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल बाबुन कैफ कान बदुल वही इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम बुखारी अल रहमान ने इस बात के तहत 7 हदीसें जिक्र की हैं, उसमें से एक हदीस का बड़ा अहम हिस्सा वतन के हवाले से मैं आपके सामने पेश करूंगा, उसको तवज्जो से सुनिएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजे मोहतरमा, आपकी शरीक हयात और हम सबकी मां उम्मुल मोमिनीन सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने ये मुनासिब समझा कि आपके चचाजाद भाई वरका बिन नौफल एक तो आंखों से मासूर हो चुके थे, बूढ़े भी बहुत ज्यादा थे,
حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلی تمنا تھی کہ میرے شوہر نامدار جب مقام نبوت و رسالت پہ فائز ہو چکے ہیں, تاج نبوت سے کو سرفراز کر دیا گیا, تاج رسالت ان کے سر پہ رکھ دیا گیا, تو میرے وہ چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل بھی اللہ کے اس نبی سے ملاقات کریں اور وہ بھی ان پر ایمان لے آئیں. یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دلی تمنا تھی. اور ورقہ بن نوفل یہ سیدہ خدیجہ کے محسن بھی تھے, کیونکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کی تھی, سیدہ خدیجہ کے مال سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ملک شام میں تجارت کی تھی اور سیدہ خدیجہ نے اپنے خادم کو ساتھ میں بھیجا تھا کہ جو احوال پیش آئیں واپس آ کے مجھے بتانا, ملک شام سے تجارتی سفر سے واپسی ہوئی, حضرت خدیجہ کے غلام نے جو کچھ بتایا, میرے مصطفیٰ کی محبت, میرے مصطفیٰ کی عقیدت, سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل میں رچ بس گئی. اس غلام نے بتایا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کہ محمد بن عبداللہ, اس وقت رسالت کا آپ نے کوئی اعلان نہیں کیا تھا, 25 سال کی آپ کی عمر تھی, پہلی وحی تو جب نازل ہوئی جب میرے مصطفیٰ 40 سال کے ہو گئے, 25 سال کی عمر سے پہلے آپ نے تجارت کے لیے ملک شام کا سفر کیا تھا. تو اس خادم کا بیان یہ ہے, اس غلام کا بیان یہ ہے جو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام تھا, کہ میں نے ان کو ملک شام میں دیکھا کہ جب کبھی یہ نکلتے تھے, کتنے ہی تیز دھوپ کیوں نہ ہو, بادل کا ایک ٹکڑا آتا اور ان کے اوپر سایہ فغم ہو جاتا, جدھر جدھر وہ جاتے تھے بادل کا وہ ٹکڑا ان کے اوپر سایہ فغم رہتا تھا, میں بھی ان کی برکت سے دھوپ سے محفوظ رہتا تھا, بادل کے اس ٹکڑے کے نیچے مجھے بھی سایہ ملتا تھا. عقل دنگ تھی اس غلام کی. اور اس نے ایک بیان یہ بھی دیا کہ تجارت میں برکت کا یہ عالم, میں اپنی زبان میں آپ کو اس کا مفہوم بتا رہا ہوں, کہ مٹی کو ہاتھ لگا دے تو سونا بن جائے, یہ ہمارے یہاں کی ایک تعبیر ہے, مٹی کو ہاتھ لگا دے تو سونا بن جائے. سب لوگ اپنا مال لیے کھڑے ہیں, کسی کا مال نہیں بک رہا ہے, اور محمد ابن عبداللہ کا عالم یہ تھا کہ جدھر جاتے لوگ ان کے مال کی خریداری کے لیے بہت تیزی سے آگے بڑھتے, اور جو ان کو مال لینا ہوتا تھا اس مال کے عوض سستا عمدہ اچھا مال دینے کے لیے ہر آدمی بے قرار ہو جاتا. اور بہت ساری باتیں اس غلام نے بتائیں. تو سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پیدا ہو گئی. جب حضرت خدیجہ کے مال سے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تجارت کی, اصل ہی واپس نہیں کیا, اصل سے کئی گنا نفع پیش کیا کہ یہ ہے اس کا نفع, کیونکہ آپ صادق بھی تھے اور امین بھی تھے. لوگ میرے مصطفیٰ کا نام لینا پسند نہیں کرتے تھے, الصادق اور الامین کے القاب سے میرے مصطفیٰ کو نبوت اور رسالت کے اعلان سے پہلے یاد کیا جاتا تھا, الصادق آ گئے الامین آ گئے. تو حضرت خدیجہ نے دل میں یہ سوچا کہ جب یہ اتنے نیک صالح نوجوان ہیں, مکہ المکرمہ کی گلیوں سے نکلتے ہیں, حسن سراپا حسن, میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی سے نور ٹپکا کرتا تھا, آپ جدھر گزر جاتے ماحول معطر ہو جاتا تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیا کا یہ عالم تھا, جب مکے کی گلیوں سے یا کسی مقام سے گزرتے خواتین اور دوشیزائیں آپ کو بہت توجہ سے دیکھتی, اور میرے مصطفیٰ ہیں حیا اور شرم کی آنکھیں ہیں وہ جھکی ہی رہتی ہیں, مجال نہیں کہ کسی کو دیکھیں. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ تمام اوصاف حمیدہ میرے مصطفیٰ کے معلوم ہوئے تو ان کے دل میں تقاضا پیدا ہوا, بیوہ تو تھی ہی,
कि क्यों ना इनके पास अपने निकाह का पैगाम भिजवाऊं। तो हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने चचाजात भाई वरका बिन नौफल से कहा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने तिजारत के लिए उन्हें माल दिया, इतना सारा नफा दिया, पहली बार मुझे इतना नफा मिला, सादिक भी हैं और अल अमीन भी हैं, और जो गुलाम इनके साथ गया था उसने बड़े अजीब अहवाल सुनाए, तो इनकी अकीदत और मोहब्बत मेरे दिल में घर कर गई। बड़े थे घर के, बूढ़े थे वरका बिन नौफल, तो उनसे कहा हजरत खदीजा ने अगर आप इजाजत दें और आपका मशवरा हो तो मैं निकाह का पैगाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भिजवाऊं, अगर उनकी तरफ से, उनके घर वालों की तरफ से, उनके जिम्मेदारों की तरफ से इजाजत मिल जाएगी तो मैं निकाह कर लूंगी। हजरत खदीजा का जो निकाह मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम से हुआ, जबकि आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक सिर्फ 25 साल की थी, सय्यदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक 40 साल की थी उस वक्त। इस निकाह में बतौर मुशीर के सबसे बड़ा किरदार है हजरत वरका बिन नौफल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। अब जाहिर बात है कि जो आप पर एहसान करे, जो आपका मोहसिन हो, खैर ख्वाह हो, तो अच्छे और नेक भले कामों में उसको शरीक कर लेना चाहिए, ये उसका हक बनता है। हजरत वरका बिन नौफल सय्यदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के निकाह के सबसे अव्वल मुशीर, सबसे बड़े खैर ख्वाह थे इस मामले में। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अव्वलीन वही का नुज़ूल हुआ तो हजरत खदीजा के दिल में ये बात आई कि अब मेरे शौहरे नामदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल बन चुके हैं, ताजे नबूवत, ताजे रिसालत से इन सरफराज कर दिया गया है, ताजे नबूवत इनके सर पे रख दिया गया है, तो क्यों ना वरका बिन नौफल भी मेरे शौहर नामदार अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए, ये दावत देना चाहती हैं अपने चचाजात भाई को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन पर ईमान लाने के लिए। अब उसके दो तरीके थे, एक तरीका तो ये था कि बूढ़े नाबीना वरका को वहां से लेकर नबी अलैहिस्सलाम के घर, जो हजरत खदीजा का अपना घर था, वहां उनको लाया जाए और नबी अलैहिस्सलाम से उनकी मुलाकात कराई जाए। ज़ौफ का तकाजा तो ये था कि अब वरका को उनके घर से ना लाया जाए, नाबीना भी हैं और अपने वक्त के बहुत बड़े जय्यद आलिम भी हैं, अरबी जबान के अलावा उनको इब्रानी जबान पे मुकम्मल उबूर हासिल था। तो हजरत खदीजा ने यह सोचा कि एक तो वो बूढ़े हैं, ज़ईफ भी हैं, कमजोर भी हैं, नाबीना भी हैं, उनको उनके घर से निकाल के अपने घर लाऊं। जब लोग देखेंगे कि वरका खदीजा के घर जा रहे हैं तो न जाने कितने लोग भी साथ आ सकते हैं, और जो खुफिया गुफ्तगू करनी है, जो राज और नियाज की गुफ्तगू करनी है, उसमें भी खलल पड़ेगा। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जहन में ये बात सोची कि मुनासिब ये होगा कि अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही लेकर मैं उनके पास चली जाऊं, क्योंकि वो नाबीना भी हैं, ज़ईफ भी हैं, बूढ़े भी हैं, उनका चलाना और उनको उनके घर से लाना मुनासिब नहीं है। तब हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शौहरे नामदार अल्लाह के आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर हजरत वरका के घर गईं और यह कहा कि आप अपने भतीजे की कुछ बातें सुन लीजिए। हजरत खदीजा ने अपने शौहरे नामदार और अल्लाह के आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाजात भाई वरका के घर ले जाकर कह रही हैं कि आपके भतीजे मोहम्मद के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ वाकयात रूनुमा हुए हैं, जरा इनको आप सुनिए। उनका मंशा ये था कि जब मेरे मुस्तफ़ा वो नुज़ूल वही की कैफियत इनको बताएंगे
अपने वक्त के बहुत बड़े आलिम हैं, ये सब कुछ समझ भी जाएंगे और अल्लाह के रसूल पर ईमान भी ले आएंगे। नुज़ूल वही की कैफियत, नुज़ूल वही के अहवाल, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा के चचा साहब भाई हजरत वरका बिन नौफल के सामने बयान की तो पुकार उठे कि ये तो वही नामूस है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह का पैगाम लाया करता था, यानी जो फरिश्ता हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह का पैगाम लाता था वही फरिश्ता ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पास आकर अल्लाह का पैगाम देके आपको गया है। तायीद कर दी, तस्दीक कर दी, यही तो ईमान है। उस वक्त नमाज का कोई ऑर्डर था ही नहीं, रोजे का कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, जकात और जिहाद का कोई मैटर ही नहीं था, हज का कोई कानून नाजिल नहीं हुआ था, सिर्फ अल्लाह की वहदानियत और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और नुज़ूल वही को तस्लीम कर लेना बस यही कामयाबी की अलामत थी। बिल्कुल आगाज में वरका बिन नौफल आप पर ईमान ले आए और एक अपनी ख्वाहिश का इजहार किया और एक नबी के साथ पेश आने वाले मुस्तकबिल में पेश आने वाले एक हादसे का जिक्र कर दिया। यहां से आप समझेंगे कि वतन की मोहब्बत कहते किसको है। वरका बिन नौफल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी ख्वाहिश ये जाहिर की, काश मैं उस वक्त तक जिंदा रहता जब मक्के के लोग आपको सताएंगे, अजियतें पहुंचाएंगे, तकलीफें देंगे, तो मैं आपकी कुछ मदद कर देता। काश मैं उस वक्त तक जिंदा रहता जब आपकी कौम आपको इस वतन मक्का से बाहर निकालेगी, काश मैं उस वक्त तक जिंदा रहता तो आपकी मैं कुछ मदद करता। ईमान लाए हैं तभी तो इसी बात कह रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत वरका को सफेद कपड़ों में जन्नत में देखा है। कुछ ही अरसे के बाद उनका इंतकाल हो गया था, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की तस्दीक की, आप पर नुज़ूल वही की ताईद की, आपकी नबूवत और रिसालत को तस्लीम किया। शिर्क पहले से ही नहीं करते थे वो, तब नबी अलैहिस्सलाम को ये मालूम हुआ वरका बिन नौफल के जबानी कि सारे लोग मेरे मुखालिफ हो जाएंगे और जो बातें कहीं उन पर मेरे मुस्तफा को कोई ज्यादा ताज्जुब नहीं हुआ। जब वरका बिन नौफल ने यह बात कही कि आपकी बस्ती के लोग, मक्के के लोग आपको मक्के से बाहर निकाल देंगे, तब नबी अलैहिस्सलाम को इस बात पे बहुत ताज्जुब हुआ था और उस ताज्जुब को बयान करने के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो बुखारी शरीफ के इसी पहले चैप्टर में मौजूद हैं। आपके अल्फाज हैं अवा मुखरिजी या हम, क्या ये लोग मुझे मेरे वतन से निकाल देंगे। सबसे ज्यादा ताज्जुब आपको इस बात पर हुआ, क्या वो वक्त आके रहेगा कि मक्के वाले मुझे मेरे वतन से निकाल देंगे, क्योंकि वतन की मोहब्बत आपके दिल में मौजूद थी। तो आप अलैहिस्सलाम को सबसे ज्यादा ताज्जुब इसी बात पर हुआ, अवा मुखरिजी या हम, क्या ये लोग मुझे मेरे वतन से निकाल देंगे। इस पर इतना ज्यादा ताज्जुब क्यों हुआ, आप अलैहिस्सलाम ने अपने इस्तेजाब का इतना ज्यादा इजहार क्यों किया, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम को मक्कतुल मुकर्रमा से बेपनाह मोहब्बत थी। और क्यों ना होती, आमना की गोद मक्कतुल मुकर्रमा की सरजमीन पर ही तो आबाद हुई थी, वो मोहब्बत क्यों ना होती, नबी अलैहिस्सलाम का बचपन वहीं तो गुजरा था। सरजमीन मक्का से मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम को मोहब्बत क्यों ना होती, वहीं पे आपकी जवानी गुजरी और आप अलैहिस्सलाम का निकाह उसी सरजमीन पर हुआ और आपके साहबजादगान और आपकी साहबजादियां उसी सरजमीन मक्का पे तवल्लुद पजीर हुए। नबी अलैहिस्सलाम ने बड़े ताज्जुब का इजहार किया, अवा मुखरिजी या हम, क्या ये लोग हमें मक्के से निकाल देंगे। शुदा शुदा वो वक्त आ ही गया,
अव्वलीन वही के नुजूल के 13 साल के बाद वो वाकया पेश आया जिसके बारे में हजरत वरका बिन नौफल ये इत्तला दे गए थे कि एक वक्त ऐसा जरूर आएगा ये मक्के वाले आपको मक्के से निकाल देंगे, काश मैं उस वक्त जिंदा होता तो आपकी कुछ मदद करता। जब वो वक्त आया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पहले निकल गए, कुछ हबशा की तरफ गए, कुछ पहले ही मदीने की तरफ गए, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्कतुल मुकर्रमा से मदीने मुनव्वरा के लिए सामान रख तैयार करते हैं और आप अलैहिस्सलाम अब हिजरत करके मक्कतुल मुकर्रमा को छोड़ करके जा रहे हैं मदीने मुनव्वरा की जानिब। जरा तारीख और सीरत और अहादीस की किताबों से वो मंजरनामा पढ़ लेना जब मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम मक्कतुल मुकर्रमा को छोड़ रहे थे तो उस शहर के छूटने का कितना एहसास था मेरे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम को। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ऐ मक्का तू मुझे कितना अच्छा लगता है, ऐ शहर मक्का तू मेरे लिए बहुत महबूब है, अगर यहाँ के लोग मुझे तुझसे निकलने पर मजबूर न करते तो मैं तुझे कभी न छोड़ता, हमेशा तेरी सरजमीन पर ही अपनी जिंदगी गुजारता, लेकिन इन जालिमों ने मजबूर किया है तो मैं निकल के जा रहा हूं, वरना तू मेरे नजदीक बहुत महबूब है। ये नबी अलैहिस्सलाम के जज्बात बता रहे हैं जो फितरत का तकाजा है कि इंसान जहां रहता है उस सरजमीन की मोहब्बत उसके दिल में पेवस्त हो ही जाती है। हजरत बिलाल के नाम से आप बखूबी वाकिफ होंगे। सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब मक्कतुल मुकर्रमा से मदीने मुनव्वरा गए वहां कुछ तबीयत भी अलील हो गई। मक्कतुल मुकर्रमा की सरजमीन पर हालांकि सऊबतें बहुत झेली थी बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, मारा बहुत जाता था इनको, रात में लोहे की सलाखों से इनको मारा जाता, बदन जख्मी हो जाता, जंजीरों में बांधकर दोपहर में मक्कतुल मुकर्रमा के सुलगते हुए संगरेजों पे उनको दोपहर में डाल दिया जाता और एक बड़ा भारी पत्थर उनके सीने पर रख दिया जाता और उनसे कहा जाता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक खत्म कर लो, हमारे माबूदों का इकरार और एतराफ कर लो। तो बिलाल हबशी उन नामुसाइद हालात में इतनी तकलीफों को झेलते हुए भी अहद अहद उनकी जबान पे जारी रहता था, माबूद है तो बस एक है, हम उसकी जात में या उसकी सिफात में या उसकी सिफात के तकाजों में कभी किसी को शरीक नहीं कर सकते। सौबतें इतनी झेली उन्होंने, परेशानियां इतनी उठाई उन्होंने, और मजबूरी में जब अपना वतन छोड़ा और मदीने मुनव्वरा पहुंचे हैं तो मदीने मुनव्वरा की सरजमीन पर बिलाल हबशी को अपना वतन याद आने लगा, मक्का याद आने लगा। हालांकि मक्का की सरजमीन पर सऊबतें बहुत झेली थीं, परेशानियां बहुत बर्दाश्त की थीं, जुल्म और जबर और तशद्दुद और इस्तिबदाद का निशाना उन्हें बहुत ज्यादा बनाया गया था, लेकिन जब मदीने मुनव्वरा पहुंचे हैं तो वतन याद आया और वतन की याद आने पर आपने कुछ अशआर पढ़े। उन अशआर का सारा तर्जमा नहीं, दो मिसरों का तर्जमा मैं आपको सुनाऊंगा, यानी एक शेर का तर्जमा, वो तर्जमा सुन के आप वतन की मोहब्बत का अंदाजा लगा सकते हैं। वतन तो वतन होता है, चाहे वहां कितनी ही सऊबतें और कितनी ही मशक्कतें इंसान को क्यों ना झेलनी पड़े। बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुछ अशआर पढ़े, उन अशआर में से एक शेर का तर्जमा मैं आपको सुनाता हूं। मदीने मुनव्वरा की सरजमीन पर कुछ बीमार भी हो गए, उन्होंने कहा काश, क्या ये मुमकिन है कि मैं मक्कतुल मुकर्रमा की सरजमीन पर जो इज़खिर घास है उसके करीब कोई रात गुजार सकूं। बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मदीने मुनव्वरा की सरजमीन पर जब उनको अपना वतन याद आया तो मक्कतुल मुकर्रमा की सरजमीन पर जो एक मखसूस घास होती थी जिसे इज़खिर कहा जाता है
अहादीस में इसका नाम मौजूद है कसरत के साथ। उनकी तमन्ना है, काश मक्कतुल मुकर्रमा की सरजमीन पर उगी हुई घास इज़खिर उसके पास मुझे एक रात गुजारने का मौका मिल जाता, या फुडा मुकाम का जो पानी है उसके करीब जाके मुझे एक शब गुजारने का मौका मिल जाता। वतन याद आ रहा है सबको, लेकिन अब तो उनका वतन मदीने मुनव्वरा हो चुका है। अब मक्कतुल मुकर्रमा की मोहब्बत के बजाय अब मदीने मुनव्वरा की मोहब्बत इनके कुलूम में उतरे, इसके लिए मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अल्लाह से दुआ मांगनी पड़ी। अब वतन दूसरा हो गया है, मक्कतुल मुकर्रमा के बजाय अब इनका वतन मदीने मुनव्वरा बन गया है। अब जरूरत है कि मदीने मुनव्वरा की सरजमीन की मोहब्बत इनके कुलूम में पैदा हो जाए, क्योंकि अब ये वतन बना है। नबी अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा के लिए अपने अल्लाह से ये दुआ की। नबी अलैहिस्सलाम की वो दुआ अहादीस के जखीरों में इन अल्फाज में मौजूद है। आप फरमा रहे हैं कि अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना अल मदीना का हुब्बिना मक्का। ऐ अल्लाह, हमारे दिलों में मदीने की मोहब्बत उसी तरह डाल दे जैसे कि मक्के की मोहब्बत हमारे कुलूम में थी। अल्लाह, वतन तब्दील हो रहा है, और वतन की तब्दीली पर अभी मदीने मुनव्वरा की मोहब्बत कुलूम में नहीं उतरी, तो नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से क्या दुआ मांगी? अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैनल मदीना का हुब्बिना मक्का। ऐ अल्लाह, जैसे हमारे दिलों में मक्कतुल मुकर्रमा की मोहब्बत पेबस्त है, ऐसे ही अब मदीने की मोहब्बत हमारे कुलूम में डाल दे, क्योंकि अब रहना यहां है और जिंदगी यहीं बसर करनी है। एक फितरत का तकाजा है, इंसान जिसको अपना वतन बना लेता है उस वतन की मोहब्बत उसके दिल और दिमाग में पेवस्त हो ही जाती है। अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असफार का तज़किरा मौजूद है। वापसी पर जब मदीना करीब आता उसका मंजरनामा अहादीस में मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर से वापस आते, मदीने मुनव्वरा के करीब पहुंचते, तो अपनी सवारी को जरा तेज कर देते और अपने अमल से इसका इजहार फरमाते कि मदीने मुनव्वरा में दाखिल होने के लिए आपके कल्ब मुताहर में इश्तियाक मौजूद है। जाहिर बात है कि अपना वतन आया, अपना घर आया, अपना शहर आया, तो शहर से बाहर ही आप अलैहिस्सलाम की सवारी का जो तर्ज होता था उसमें आप अलैहिस्सलाम तब्दीली पैदा कर दिया करते थे और अपनी सवारी की चाल से ये साबित कर देते थे कि आप अलैहिस्सलाम दाखिल होने के लिए बेताब हैं और आपके अंदर इसका मुकम्मल इश्तियाक मौजूद है। हाफिज इब्ने हजर ने इस सिलसिले में एक बड़ी अजीब वजाहत की है। उन्होंने कहा है कि नबी अलैहिस्सलाम के इस अमल से यह साबित होता है कि आप अलैहिस्सलाम मदीने के करीब आकर मदीने मुनव्वरा में दाखिल होने का जो इश्तियाक जाहिर होता था, इससे एक बात तो यह साबित हुई कि वतन से मोहब्बत इंसान का फितरी तकाजा है और इंसान अपने वतन से मोहब्बत रखता है। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने नबी अलैहिस्सलाम के उस मामूल से इस चीज को अक्स किया है। इन चंद बातों को जहन में रखकर अब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वो दुआ समझें जो अब से तकरीबन 4000 साल पहले मक्कतुल मुकर्रमा की सरजमीन पर, जब वहां कुछ नहीं था, बस एक बेटा इस्माइल, बीवी हाजरा और कोई इंसान नहीं था इनके अलावा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ मांग रहे हैं। छोटा सा बच्चा है आपका इस्माइल और आपकी बीवी हजरत हाजरा वहां मौजूद हैं, इनके अलावा कोई और उस सरजमीन पर था ही नहीं। उस मौके पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो दुआ मांगी है, आप उससे वतन की अहमियत, उसके तकाजे और उसकी जरूरियात को बखूबी समझ सकते हैं। जरा कुरान के अल्फाज में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ देखें। وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا। वो मौका याद करने के काबिल है कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी थी
कि ऐ मेरे रब इस मकाम को एक अमन वाला शहर बना दे। ये दुआ क्यों मांगी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने? क्योंकि आपको अपने बेटे और अपनी बीवी और अपनी औलाद का वतन बनाना है इस मकाम को। अभी तो वहां खंडरात हैं, वहां कोई आबादी नहीं है, कोई मकान नहीं है, खुद बैतुल्लाह की दीवारें नहीं थी। तूफान नूह में बैतुल्लाह की दीवारें मुनहदिम हो गई थी। सीना बसीना रिवायात ये मौजूद थी कि यहां कभी अल्लाह का घर हुआ करता था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इरादा यह है कि अब ये मक्कतुल मुकर्रमा की सरजमीन आबाद हो, इसे वतन बनाया जाए। आबादी होगी तो फिर वतन भी बनाने में आसानी होगी। किसी मकाम को अपना वतन बनाने के लिए क्या क्या चीजें बहुत जरूरी हैं, कुरान मजीद की इस आयत में इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हीं दो अहम चीजों की दुआ मांगी है अल्लाह से। इंसान किसी जगह को अपना जो वतन बनाता है उसके दो बुनियादी मकसद होते हैं। पहला मकसद यह है कि वो सुकून की जिंदगी गुजारे, और दूसरा मकसद यह होता है कि हिफ्जान सेहत भी रहे, बदन भी ठीक ठाक रहे। आसान जबान में यह समझें, मन और तन ये दोनों ठीक रहें, इसीलिए आदमी किसी जगह को अपना वतन बनाता है। मन भी ठीक रहे और तन भी ठीक रहे, किसी भी जगह को वतन बनाने के लिए ये दो कड़ी और अहम चीजें हैं। आपको मालूम हो जाए कि फुला मुल्क में शहरियत फ्री मिल रही है, एक रुपया मुआवजे में शहरियत के नहीं दिया जाएगा, जो भी जाएगा उसे शहरियत दे देंगे वहां के लोग, मकान भी फराहम कर देंगे, ग़िज़ाएं और खाने भी फराहम कर देंगे, लेकिन टॉर्चर बहुत करेंगे, ज़हनी अज़ियत देंगे। क्या आप उस मुल्क में जाके उसको अपना वतन बनाने के लिए तैयार होंगे? बिल्कुल नहीं। अगर किसी मुल्क के बारे में आपको यह खबर मिल जाए कि वहां के लोग आपको ज़हनी सुकून बहुत अता करेंगे, ज़हनी सुकून का बड़ा इंतजाम है, मगर मियां खाना एक वक्त का पूरे मुल्क में कहीं नहीं मिलेगा आपको। बदन की जो जरूरियात हैं, बदन में मौजूद करोड़ों सेल्स को जो एनर्जी चाहिए उसका उस मुल्क में कोई इंतजाम नहीं है, बस ज़हनी सुकून का पूरा इंतजाम है। तो क्या आप उस मुल्क में जाके वहां की शहरियत लेने का कोई इरादा रखेंगे? इंसान जहां रहता है उसका तबीयी तकादा होता है कि माहौल पूरा पुरअमन हो, ज़हनी सुकून हासिल हो, और जो जिस्म के तकाजे हैं वो भी पूरे हों, ग़िज़ाइयत हो, और रहने का भी कोई ना कोई इंतजाम हो जाएगा, वो उसी चीज में शामिल है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अब से 4000 साल पहले बैतुल्लाह के खंडरात के पास जब अपने बेटे इस्माइल और अपनी बीवी हाजरा को वहां छोड़ा था तो अपने अल्लाह से दुआ मांगी थी, और दुआ में उन दोनों चीजों का बुनियादी तौर पे तज़किरा मौजूद है। उनकी दुआ देखें फिर उसका तर्जमा देखें। وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا, वो मौका याद करने के काबिल है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह दुआ मांगी कि ऐ मेरे रब इस मकाम को एक अमन वाला शहर बना दे, अमन शांति वाला शहर बना दे, ये दुआ मांगी ही इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। ये अमन और शांति वाला शहर बनाने की दुआ क्यों मांगी? क्योंकि वहां पे आपके बेटे इस्माइल, आपकी बीवी हाजरा और उनकी नस्ल आगे बढ़ेगी, जिस नस्ल में अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होंगे, उस मकाम पर उस नस्ल को आबाद करने के लिए सबसे पहली जरूरत क्या है? अमन की और शांति की जरूरत है। उस अमन और शांति की दुआ सबसे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस मकाम के लिए मांगी है, हालांकि वो एक बंजर जमीन है, किसी मकाम पर दूर दूर तक पानी नहीं है, ग़िज़ाइयत का कोई इंतजाम नहीं है, आसार भी बज़ाहिर नहीं है कि यहां कोई इंसानी आबादी होगी, लोग आके इसको अपना वतन बनाएंगे, इसके बज़ाहिर इम्कान नहीं है, लेकिन नबी को बहुत कुछ वो दिख जाता है जो औरों को नजर नहीं आता।
तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मिन जानिबिल्लाह ये बात बताई गई थी कि अभी इस मकाम को अल्लाह आबाद करना चाहते हैं, और अब अल्लाह का मंसूबा है कि अल्लाह का घर हमेशा के लिए आबाद रहे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल और अपनी बीवी हाजरा को वहां छोड़ा था, ऐसे छोड़ दिया या अपने रब से कुछ मांग कर वहां छोड़ा है? और अपने रब से जो मांगा है वो ये है कि ये मकाम शहर में तब्दील हो जाए, लोग यहां इसको अपना वतन बनाकर रहना शुरू कर दें, ये मकाम बतौर वतन के आबाद हो जाए। लेकिन उस वतन और उस शहर की आबादी के लिए जो सबसे जरूरी चीज थी वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अल्लाह से सबसे पहले मांगी है। वो इज़ क़ाल इब्राहिम रब्बी जअल हाज़ा बलदन आमीना, मुखायत करने के काबिल है कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह दुआ मांगी थी कि ऐ मेरे रब इस मकाम को एक अमन वाला शहर बना दे, ये इंसानी फितरत का तकाजा है कि जहां वो रहे उसको पुरअमन माहौल मिले, शांति वाला माहौल मिले। हम और आप भी अमन और सुकून और शांति वाले माहौल में रहना चाहते हैं। अगर किसी महल्ले के बारे में पता चल जाए कि वहां के लोग बड़े झगड़ालू हैं, सुबह शाम आपस में लड़ते ही रहते हैं, एक दूसरे के इज्जतें उछालते ही रहते हैं, वहां अमन और सुकून और शांति और इत्मीनान नाम की कोई चीज नहीं है, क्या आप उस महल्ले में घर लेना पसंद करेंगे? वतन का तकाजा है, इंसान जहां रहे उनकी फितरत का तकादा है कि वहां अमन अमान और शांति और सुकून और इत्मीनान बरपा हो। जाहिर बात है कि तभी आपको वहां से मोहब्बत हो सकती है, और उस मोहब्बत का तकादा है कि हर बाशिंदा अपने तई वहां अमन अमान बरपा रखने की कोशिश करे। इसलिए कि दुआ का खासा यह है, अपने अल्लाह से जो मांगो उसको बरपा करने के लिए हर मुमकिन कोशिश खुद भी करो। खुदा करे ये जुमला आपने समझ लिया हो। अल्लाह से जो मांगो असबाब वसाइल को इख्तियार करके हर मुमकिन कोशिश करके जो अल्लाह से मांगा है उसे हासिल करने के लिए खुद हाथ पैर चलाओ, तभी उस दुआ में तासीर होगी। रोजी किससे मांगते हैं? अल्लाह से। रज़ाक कौन है? सिर्फ अल्लाह। وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, इस धरती पर जो भी कोई चलने फिरने वाला जानवर है, जानदार, तमाम जानदारों की रोजी अल्लाह के जिम्मे है। यह कुरान में वदाहत और सराहत मौजूद है। रोजी किसके जिम्मे है? अल्लाह के जिम्मे। وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, जब अल्लाह ने अपने जिम्मे रोजी ले ही ली है तो बिस्तर पर पड़े रहिए, क्या जरूरत है सुबह निकलकर कारखाने में जाने की? क्या जरूरत है सुबह निकलकर दुकान पे बैठ के माल बेचने की? क्या जरूरत है बाहर निकलकर मजदूरी करने की? जब अल्लाह ने अपने जिम्मे रिस्क ले लिया है तो आप ये सारी मेहनतें क्यों करते हैं? आपको खूब मालूम है कि दुआ का मतलब क्या है। अल्लाह से मांगो और जो चाहिए उसको पाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करो, मेहनत करो, फिर अल्लाह गैब से रिज्क असबाब के पर्दों में छुपा के तुम्हें दे देंगे, क्योंकि इस दुनिया में अल्लाह की हर रहमत असबाब के पर्दों में छुप कर आती है। ये उनका जाब्ता है, ये उनका कानून है इस दुनिया के लिए। जन्नत का कानून तो अलग है, हम और आप दुनिया में रह रहे हैं, जन्नत में नहीं रहे हैं, रह रहे हैं। जन्नत का तो आलम यह होगा, सही हदीस में इसका तस्किरा मौजूद है कि जन्नती को अगर किसी चीज की जरूरत है वो अपने दिल में उसको सोचे और अपनी जबान से ये कह दे सुबहानकल्लाहुम्मा, जो उसने सोचा है वही चीज उसके सामने आ जाएगी। एक हदीस में मौजूद है कि जन्नती को अगर खाने की ख्वाहिश होगी और वो अपने दिल में खाने की तमन्ना के साथ और खाने की सोच के साथ ये कहेगा सुबहानकल्लाहुम्मा, तो 10,000 खादिम सोने के 10,000 प्यालों में अलग अलग किस्म का खाना लेके आपकी खिदमत में हाजिर हो जाएंगे। ये जन्नत है। हम और आप कहां रह रहे हैं? दुनिया में। और ये दुनिया ऐसी है कि अल्लाह ने इसको असबाब वसाइल के बंधन में बांध दिया है। यहां अल्लाह की हर रहमत असबाब के पर्दों में छुप करके आती है।
आम खाना है तो टपकेंगे या उसके दरख्त को उगा के उसकी परवरिश करके वहां से हासिल करेंगे, अंगूर खाने हैं तो उसकी बेल लगाकर इंतजार करेंगे उसकी खिदमत करके, या वो अंगूर आपके घर में यूं ही तश्त में रख के सज करके आ जाएंगे। बच्चे चाहिए तो ये बच्चे जमीन से उगेंगे या आसमान से टपकेंगे या आप शादी करेंगे। अल्लाह की हर रहमत इस दुनिया में असबाब के पर्दों में छुप करके आती है, देने वाले वो हैं और उनके उस रहमत को पाने के लिए हर मुमकिन सबब इख्तियार करके मांगना अल्लाह से है। आम का बीज आपको जमीन में डालना पड़ेगा, गेहूं का दाना बतौर बीज के आपको जमीन में डालना पड़ेगा, बाकी काम अल्लाह का है कि वो जमीन के अंदर पड़े हुए उल्टे टेढ़े आड़े टेढ़े दाने को उसके बीज को जमीन की तारीकियों में सीधा वो करेंगे, जमीन के मजबूत सीने को चाक करके नर्म और नाजुक कोपल वो निकालेंगे, उस पौधे को सूरज की किरणों और शाम की शुआओं के दरिया वो बड़ा करेंगे। लेकिन आपको करना है, जो काम आपको करना है, जो काम हमें करना है वो करना ही पड़ेगा, तभी उनकी रहमत उन असबाब के पर्दों में छुप करके आपके पास पहुंचेगी। ये है दुनिया। तो जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह जाब्ता इस दुनिया का बना दिया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी है, रब्बी जान हाजा बलदन आमिना, ऐ मेरे रब इस मकाम को एक अमन वाला शहर बना दे, ये दुआ मांगी है अल्लाह से। तो अमन व अमान और शांति को बर्पा करने के लिए शहर के बाशिंदों की जिम्मेदारी है। अल्लाह ऊपर से कोई फौज या ऊपर से कोई पुलिस नहीं भेजेगा। जालिम और जाबिर लोगों का कला कमा करने के लिए अल्लाह आसमान से फरिश्ते नहीं उतारेंगे। आपको तमद्दुन का कानून बना करके, उसूल और जवाबित बना करके अपने समाज और अपने माशरे में अमन व अमान बरपा करना होगा। यह वतन की मोहब्बत का तकादा है। जहां आप रहें वहां अमन व अमान आपकी मेहनतों के नतीजे में बरपा होगा। जहां आप रहें वहां अमन अमान और शांति और इत्मीनान आपकी कोशिशों के नतीजे में बरपा होगा। हमारी जबान से कोई ऐसा जुमला ना निकले कि जिसकी वजह से अमन शांति भंग हो जाए। हमारे बदन से कोई ऐसा काम ना हो कि वहां के रहने वालों का सुकून गारत हो जाए। हमें अपनी जबान पर भी काबू रखना है और कोई ऐसा बयान नहीं देना है जिससे समाज और मुआशरे का अमन खत्म हो जाए, और लोग खत्म कर रहे हैं। आज जिस माहौल में हम और आप जिंदगी गुजार रहे हैं, कुछ लोगों ने अपना शेवा यह बना रखा है वो अपने बयानों से यहां के बाशिंदों के जहनी सुकून को खत्म कर रहे हैं। ये हैं वतन के गद्दार लोग, और वतन के वफादार सिर्फ और सिर्फ वो हैं जो अपने बयानों में भी इतनी एहतियात रखते हैं कि उनके बयान से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। तकलीफ पहुंचेगी तो अमन खतरे में आ जाएगा, जहन को तकलीफ पहुंचेगी तो सुकून खतरे में आ जाएगा, शांति भंग हो जाएगी, वतन की मोहब्बत पारा पारा हो जाएगी। इसलिए वह इज़ क़ाल इब्राहीम रब्बी जाल हादा बलदन आमीना, वो मौका याद करने के काबिल है जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से ये दुआ मांगी थी कि ऐ मेरे रब इस मकाम को एक अमन वाला शहर बना दे, और अमन बरपा कौन करेगा, वहां के बाशिंदे, शांति को कायम कौन रखेंगे, वहां के लोग। इसलिए हम और आप, ये दुनिया का जो इंसान जहां कहीं रह रहा है ये उसकी अखलाकी जिम्मेदारी भी है और मजहबी फरीजा भी है कि वो अपने वतन की मिट्टी से मोहब्बत रखे, अपने वतन में अमन व अमान बाकी रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश करे, ना अपने अमल से वहां का अमन व अमान खराब होने दे, ना अपने बयानात से वहां का अमन व अमान खराब होने दे। आप कभी भी किसी जाविये से उन लोगों को अपने वतन से मोहब्बत करने वाला नहीं मान सकते कि जिनके बयानों से वतन की मोहब्बत पारा पारा हो रही है। उन्हें सोचना चाहिए कि हम वतन के साथ इतनी बड़ी गद्दारी क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर उनके बयान से
सुकून इत्मीनान गारत हुआ, शांति खत्म हुई, तो फिर किसका नुकसान होगा? वतन का नुकसान होगा। एक बस अगर जला दी गई उस बयान के नतीजे में, यह वतन का नुकसान है। किसी बेगुनाह इंसान को अगर उस बयान की वजह से मार दिया गया, नाहक कत्ल कर दिया गया, यह वतन का नुकसान है। और उस नुकसान को आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दौर में, जबकि मीडिया, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए आन की आन में एक हादसा पूरे आलम में फैल जाता है, उस मुल्क की शबीह दूसरे मुल्कों में क्या बनेगी? ये वतन के वफादार हो ही नहीं सकते। वतन का वफादार वो है जो अपनी जबान से, अपने किरदार से, अपने अमल से अपने वतन में अमन और अमान कायम कर दे। इससे हमारे मुल्क पे चार चांद लग जाएंगे, पूरी दुनिया के मुल्कों में हमारे मुल्क का छतारुफ हो जाएगा। वहां इतने शांति वाले लोग रहते हैं, इतने भले और इतने अच्छे लोग रहते हैं, तो फिर बाहर की कंपनियां कहेंगी कि इस शांति वाले मुल्क में चलो और वहां अपनी कंपनी कायम करो, वहां ये चीजें बनाओ, इसकी मैन्युफैक्चरिंग करो, वहां के लोगों को भी दो और वहां से बना के अपने मुल्क में भी लाओ। इसके नतीजे में मुल्क के बाशिंदों को काम मिलेगा, उनके घर को रोजी मिलेगी। उसका तज़किरा मैं अभी करूंगा कि वो वतन का दूसरा बुनियादी हिस्सा है। और अगर बयानबाजी से, अपने किरदार से पूरे अमन व अमान को खत्म कर दिया, अपने वतन के साथ में गद्दारी है ये, और इस गद्दारी के नतीजे में मुल्क का चेहरा दुनिया में खराब हो रहा है, कहीं से वो मुल्क अंधा दिखाई दे रहा है और कहीं से वो मुल्क काना दिखाई दे रहा है, और किसी जाविये से वो मुल्क बहरा दिखाई दे रहा है, और किसी जाविये से वो मुल्क लंगड़ा दिखाई दे रहा है, और किसी जाविये से वो मुल्क लुंजा दिखाई दे रहा है, और किसी जाविये से वो मुल्क बिल्कुल बूढ़ा और झुका हुआ दिखाई दे रहा है। कौन आएगा इससे मोहब्बत करने के लिए? और कौन आएगा अपनी कंपनियों को लेकर के कि वहां चलो? वो कहेगा कि वहां के लोग तो लूले लंगड़े हैं, वहां के लोग तो अंधे और बहरे हैं, वहां के लोग तो गूंगे हैं, वहां के लोगों के अंदर ही अखलाकी कमजोरियां मौजूद हैं। मेरे ईमान वाले भाइयों, वतन से मोहब्बत का पहला तकादा यह है कि जहां रहो वहां अमन व अमान बरपा करके रखो। हमारा और आपका तो नाम ही बड़ा प्यारा रखा गया, करोड़ों दुरूद सलाम हो नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कि अल्लाह ने अपने आखिरी नबी के दरिया जो दीन और मजहब हमें और आपको दिया है, उसके बड़े प्यारे दो नाम हैं, ईमान और इस्लाम। ईमान से मोमिन बना है और इस्लाम से मुस्लिम बना है। मोमिन जो अमन को आम कर दे अल्लाह पर ईमान लाकर, मुस्लिम जो सलामती को आम कर दे अल्लाह उसके रसूल पर ईमान लाकर। आपका तो नाम बड़ा प्यारा है मोमिन, आप अमन को आम करते हैं अल्लाह पर ईमान लाकर, उसके रसूल पर ईमान लाकर, आपकी जात से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। आपका नाम ही मुस्लिम है, आप सलामती को आम करने वाले हैं। जरा अपने नाम का तर्जमा किसी और से नहीं, उनसे पूछो जिन पर ईमान लाने के नतीजे में हम और आप मुस्लिम कहलाए, उन्होंने मुस्लिम का तर्जमा क्या बताया? दो तर्जमे हैं मुस्लिम के, तवज्जो से सुन लीजिएगा, उसमें हमारे मजहबी हुकूक भी अदा होंगे और वतन से वफादारी भी कमा हकहू अदा होगी। किसे कहते हैं मुस्लिम? किसे कहते हैं मुस्लिम? मुझसे ना पूछना और ना किसी महल्ले वाले से पूछना, कहीं पूछने आप चले गए तो पता नहीं मुस्लिम के तर्जमे में वो क्या क्या बता देगा। मेरे नबी से पूछो कि मुस्लिम किसे कहते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने मुस्लिम के तारुफ में दो बातें कही हैं, अल मुस्लिमो मन सलीम अल मुस्लिमो मिन लिसानिही व यदिही। मुस्लिम वो है जिसकी जबान से, उसके हाथ पैर से, उसके बदन से किसी मुसलमान को तकलीफ न पहुंचे। अच्छे बाशिंदे होंगे आप अपने वतन के, जहां भी रहे मुस्लिम, जहां भी कयाम पजीर रहे मुस्लिम, वो मुस्लिम बन करके रहे। और मुस्लिम का तारुफ यह है कि उसकी जबान से और उसके हाथ पैर से और उसके बदन से किसी मुस्लिम को तकलीफ न पहुंचे। करेंगे कोशिश, कल जो यहां पत्थर फेंका गया था, ये हाथ जिसमें वो पत्थर आया और उसने पत्थर फेंका,
वो कुछ भी हो सकता है, मुस्लिम नहीं हो सकता, क्योंकि मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने वदाहत कर दी है, तुम्हारी जबान और तुम्हारे हाथ से किसी मुसलमान को तकलीफ ना पहुंचे, तकलीफ पहुंचाओगे तो होगे कुछ। मेरे मुस्तफा की ताबीर में मुस्लिम नहीं बन सकते। सलामती को तकसीम करना यह आपका मजहबी फरीजा है, करेंगे कोशिश? यहां पे हमारे किसी भी गैर मुस्लिम भाई को ये पूछने का हक हासिल है कि आपके रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्लिम के तारुफ में ये कैद लगा दी कि मुस्लिम से मुस्लिम को तकलीफ ना पहुंचे, तो इसका मतलब ये है कि आप अपने मुसलमान भाई को तो तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे और गैर मुस्लिमों को खूब तकलीफ पहुंचाएंगे। हमारा तुम्हारा साथ नहीं हो सकता, ये बात किसी भी गैर मुस्लिम भाई को कहने का हक हासिल है। अगर उसने आपसे ये बात कह दी और आपने यही मशहूर हदीस सुनी है, अल मुस्लिमु मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी, यही तो आपने सुना है ना। आज वतन और इस्लाम, वतन से मोहब्बत और इस्लाम की इस सिलसिले में क्या हिदायत हैं, आप जिस मुल्क में रह रहे हैं या किसी भी मुल्क में, इसके अलावा यकीनन आपके साथ में गैर मुस्लिम भाई भी हैं, बिरादरान वतन भी हैं आपके साथ, तो मुसलमानों को तो आपने तकलीफ नहीं पहुंचाई। अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हिदायत के तनाजुर में तो क्या गैर मुस्लिमों को तकलीफ पहुंचाने की कोई इजाजत है? मैंने आपको बताया कि मुस्लिम के दो तर्जमे मेरे मुस्तफा ने बताए हैं, एक तर्जमा और एक मफहूम तो आपने सुन लिया, अब जरा दूसरा तर्जमा समझो। ये हमारे गैर मुस्लिम भाइयों तक इस्लाम का पॉजिटिव, इस्लाम का मुस्बत पैगाम पहुंचाओ। इस्लाम कहते किसको हैं, जबान से कम बताना, अपने वजूद से साबित कर देना कि मुस्लिम किसे कहते हैं। जबानी दावे तो बहुत कुछ हो जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिम का दूसरा मफहूम यह बताया है, अल मुस्लिमु मन सलीमन नास मिन लिसानिही व यदी, मुस्लिम वो है कि उसकी जबान, उसके हाथ पैर और उसके बदन से दुनिया के तमाम इंसान महफूज रहे। अल्लाह अकबर, यहां तो मुस्लिम की कैद नहीं है। अन्नास, उसका किसी भी मजहब से ताल्लुक हो वो अन्नास में शामिल है, किसी धर्म से उसका ताल्लुक हो वो अन्नास में शामिल है। अल मुस्लिमु मन सलीमन नास मिन लिसानिही व यदी, मुस्लिम वो है कि उसकी जबान और उसके हाथ पैर से दुनिया के तमाम इंसान महफूज रहे। ये हैं आप, आपकी जात से न मुस्लिम को कोई तकलीफ पहुंचे, न गैर मुस्लिम को कोई तकलीफ पहुंचे, तब मुस्लिम बन के हम और आप जिंदगी गुजार सकते हैं। आपका किरदार बहुत कुछ बता देगा, आपका किरदार दावत बन जाएगा, आपका ये सलामती वाला किरदार तबलीग बन जाएगा, आपका यह सलामती वाला किरदार आपके वजूद को साबित कर देगा कि मुसलमान कहते किसको हैं। अल्लामा इकबाल यही रोना रो के गए हैं कि मोहब्बत का जुनू बाकी नहीं है, मुसलमानों में खून बाकी नहीं है, सफ़े कज दिल परेशान सजदा बेजौ कि जज्बे अंदरू बाकी नहीं है। हमने कभी तहैया किया कि हम मुस्लिम बन के जिंदगी गुजारेंगे? बालिग होने से पहले ही कलीमा तो याद हो गया था, लेकिन बालिग होने के बाद इस कलीमे की जो अमली जिम्मेदारियां हमारे सर रखी गई हैं, क्या कभी किसी मस्जिद में बैठकर किसी आलिम दीन के सामने, किसी खानकाह में जाकर किसी बुजुर्ग के सामने अपना हाथ उनके हाथ में दे के ये कहा है कि हमने कलीमा इसलिए पढ़ा है कि अब हमारी जबान से किसी मुस्लिम या गैर मुस्लिम को तकलीफ नहीं पहुंचेगी, हम इसका अहद करते हैं? कभी यह अहद लिया है? लिया हो तो बता दीजिए। हमने कलीमा पढ़ा है, अभी तक तो नाबालिग थे और अब बालिग हो गए हैं, तो मस्जिद में अल्लाह की बारगाह में पहुंचकर इमाम वक्त के सामने अहद ले लो कि चूंकि हमने कलिमा पढ़ा है और इस कलिमे की अमली जिम्मेदारियां हमारे सर आयद हो गई हैं, लिहाजा अब हम अपनी जात से किसी मुस्लिम या किसी गैर मुस्लिम को तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे। ये मुआहदाती जिंदगी जब तक हम अपनी जिंदगियों में नहीं लाएंगे, जब तक हमारे अंदर कोई इस्लाह पैदा नहीं हो सकती। जरीर इब्ने अब्दुल्लाह बावजूदे कि मोमिन और मुस्लिम हैं,
फिर भी वो नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचकर बैत कर रहे हैं। बुखारी में, सही बुखारी में वो हदीस मौजूद है। हजरत जरीर इब्न अब्दुल्ला फरमाते हैं कि बायात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इकामि सला व इताइ ज़का व नुस्ह लिकुल्ली मुस्लिम, रवाहुल बुखारी। जरीर कहते हैं कि मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचा और मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की इस बात पर कि नमाज कभी नहीं छोड़ूंगा। हालांकि मोमिन हैं, सहाबी हैं, इस बैत की जरूरत क्या थी? ईमान ले आए या अय्युहल्लज़ीना आमनू अकीमुस्सलाह, इस बैत की जरूरत क्या थी? ये बैत एक अहद की तजदीद है और मुआहदे को रिन्यू कराते रहना उस मुआहदे को याद रखने में मुआविन साबित होता है। अपनी मुआहदाती जिंदगी में इन मुआहदों को, इसकी तजदीद करो। बायात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इकामिस सला, मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की है नमाज कभी नहीं छोड़ूंगा। वह ईताई ज़का, और ज़कात हमेशा देता रहूंगा। वह नुस्ह लिकुल्ली मुस्लिम, और हर मुस्लिम के साथ में खैरख्वाही का मामला करूंगा। ये बैत क्यों की जबकि पहले से वो साहिब ईमान, वो सहाबी रसूल हैं? ये मुआहदात की तजदीद है। आप और हम भी ऐसा किया करें। कभी किसी इमाम से वाबस्ता हुए आप कि अब मैं अपनी जिंदगी आपके हवाले कर रहा हूं, आप मुझे इस्लाम के मुताबिक गाइड करते रहिए। मेरी जिंदगी तो स्कूलों में गुजरी है, मेरी जिंदगी तो कॉलेजों में गुजरी है, मैंने यूनिवर्सिटी का माहौल पाया है, मैं इस्लाम की बुनियादी इस्लाही तालीमात से बिल्कुल नाआशना हूं। हजरत, मैं अपने आप को आपके हवाले कर रहा हूं, आप तदरीज के साथ हमें गाइड करते रहिए और इस्लाम की बुनियादी तालीमात हमें बताते रहिए। कभी अपने आप को किसी के हवाले किया? अब कर लीजिए, उसमें क्या दिक्कत है? हमारे बुजुर्गों ने पहले इज्तिमाई तौबा का एहतमाम रखा है। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने तो इज्तिमाई तौबा का बड़ा खास एहतमाम किया। लोग जमा होते, मजमा बहुत ज्यादा हो जाता, फिर हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह सबसे एक एक से इज्तिमाई तौर पर तौबा कराते, तब जाके दीनी माहौल बनता है। एक दो मरतबा इजलास में शरीक होने से जिंदगियों में कोई साले इनकलाब नहीं रूनमा होता। हाँ, चंद लोगों की फिक्रें जरूर तब्दील होती हैं, लेकिन उसके लिए इज्तिमाईयत मुसलसल बरकरार रहनी चाहिए। और उसका वाहिद हल ये है कि 15 रोजा इजलास सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपने शिरकत की, फिक्रें बेदार हो गई, अपने अपने इलाके की मस्जिदों में अपने अपने इमाम से मुलाकातें करके अपने आप को उनके हवाले कर दो, जिंदगी में साले इनकलाब बरपा हो जाएगा। करेंगे कोशिश इंशाअल्लाह। इस धरती पर, सरजमीन हिंद पर मुस्लिम मुस्लिम बन कर रहे तो उसकी जिंदगी दावत बन जाएगी, मोमिन मोमिन बन कर रहे उसकी जिंदगी तबलीग बन जाएगी और लोगों को मालूम हो जाएगा कि इस्लाम कहते किसको हैं। हमारे किरदार ने इस्लाम को दागदार कर दिया, हमारी बदअमली ने इस्लाम को नुकसान पहुंचाया। हम फहरिस्त में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के पढ़ने वालों में शामिल हैं फहरिस्त में, लेकिन इसका तलफ्फुज़ भी सही नहीं है, इसके मानी नहीं मालूम है, इसका मफहूम नहीं मालूम है। गरज ये कि जहां हम और आप रहें, इंसानियत का भी तकाजा है कि वहां अमन व अमान बरपा रखने की कोशिश करें। वह इल्कार इब्राहिम रब्बिजअलहादा बलदन आमीना, अमन अमान बहुत है, खाने को नहीं मिल रहा है, तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा वतन में रहना और मोहब्बत भी मुश्किल हो जाएगी। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर दूसरी दुआ भी मांगी, वरज़ुक़हु मिनस्समरात, या अल्लाह यहां जितने लोग रहें अमन अमान के साथ तो रहें, और या अल्लाह इनको अच्छे अच्छे फल, अच्छी अच्छी रोजी, अच्छी अच्छी ग़िज़ाएं। बाद मुफस्सरीन ने समरात का तर्जमा किया है जरूरियात जिंदगी, याद रखेंगे समरात जरूरियात जिंदगी। ऐ अल्लाह, यहां रहने वालों की जितनी जरूरियात जिंदगी हैं वो सब इनको अता कर देना। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के खलील थे, उन्होंने
قید لگا دی, من آمن منہم باللہ والیوم الاخر, اے اللہ یہ ان کو ہی دینا جو آپ پر ایمان لائیں اور آخرت کے دن پر ایمان لائیں. اللہ نے فرمایا میں رب المومنین ہی نہیں, رب المسلمین ہی نہیں, میں تو رب العالمین ہوں, میں سب کو دوں گا, جو مجھ پر ایمان لائے گا اسے بھی دوں گا اور جو مجھ پر ایمان نہیں لائے گا میں اسے بھی دوں گا. باقی آخرت میں ان کا فیصلہ ہو جائے گا, دنیا میں وہ سب کو کھلائیں گے پلائیں گے, امن و امان بھی عطا کریں گے, روزی بھی عطا کریں گے اور ضروریات زندگی کا وہ انتظام بھی کریں گے. آئیے ہم اور آپ تہیہ کریں اور ارادہ کریں کہ ہم جس وطن میں رہ رہے ہیں یہاں امن و امان کا بھی خاص خیال رکھیں, اور وطن سے محبت کا تقاضا ہے کہ ضروریات زندگی پیور طریقے سے لوگوں کو دیں. وطن کا تقاضا ہے کہ آپ سے جو بھی لینے آئے اس کا حفظان صحت بنیادی حق ہے. ایک آدمی دودھ بیچتا ہے, اس کی تمنا ہے کہ میں وہاں سے گھی لینے جاؤں تو پیور ملے. گھی والا چاہتا ہے کہ میں وہاں دودھ لینے جاؤں تو مجھے پیور ملے. دونوں کا وطن ہی تقاضا ہے کہ دونوں پیور چیزیں بیچیں. اب وہ دودھ بیچنے والا دودھ میں پانی ملا رہا ہے, تمنا رکھتا ہے کہ وہاں سے خالص گھی مل جائے, یہ کیسے ممکن ہے؟ خالص دودھ کی تمنا رکھنے والا گھی میں کچھ ملا رہا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم اور آپ مل جل کر تہیا کریں, کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی تاجر کو عرش الہی کا سایہ ملنے کی خوشخبری سنائی ہے جس نے اس دنیا میں تجارت کو امانت اور صداقت کے ساتھ کیا ہو. اب چند چیزیں اجمالی طور پہ وطن کی محبت کے حوالے سے عرض کرتا ہوں. کیا آپ نے کبھی سنا ہے حب الوطن من الایمان؟ سنا ضرور ہوگا, بڑی مشہور بات ہے, اور اس بات کو لوگ بیان کرنے والے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوخ کر دیتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حب الوطن من الایمان, کہ صاحب وطن سے محبت رکھنا یہ ایمان کا تقاضا ہے. وضاحت کر دوں, میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان رسالت سے کبھی یہ جملہ صادر نہیں ہوا, یہ حدیث نہیں ہے. جو لوگ حدیث کے حوالے سے اس کو بیان کرتے ہیں وہ بہت بڑی غلطی کرتے ہیں. حدیث نبی کی باتیں, نبی کے کام ہیں تو بیان کر دو اور نہیں ہے تو مجرم بن جاؤ گے. میں جب اس مضمون کو پڑھ رہا تھا تو میرے ذہن نے مجھے اپیل کی کہ شاید کسی نے یہ لکھا ہوگا حب الوطن من الانسان, وہ انسان کو, کہ پھر آہستہ آہستہ اس زمانے میں کمپوزنگ تو ہوتی رہی تھی, ہاتھ سے لکھا جاتا تھا, نقطے بھی نہیں لگائے جاتے تھے. تو کسی نے یہ بات کہی ہوگی کہ وطن سے محبت رکھنا یہ انسانیت کا تقاضا ہے, ہر انسان کی فطرت میں شامل ہے وطن سے محبت کرنا. کچھ نقطے آگے پیچھے ہو گئے, کچھ لکھنے کا انداز بدل گیا ہوگا, تو حب الوطن من الانسان سے وہ حب الوطن من الایمان بن گیا. یہ انسان کا تقاضا ہے, انسان جہاں بھی رہے اپنے وطن سے محبت رکھے. ہم اور آپ کس ملک میں رہ رہے ہیں؟ ہندوستان, اچھی بات ہے. اور اس کا کیا نام ہے؟ انڈیا, بڑی اچھی بات ہے. اور بھارت, سپریم کورٹ نے ان ناموں کی وحدانیت پر کہ ایک ہی نام رکھا جائے جو کیس ڈالا گیا تھا اسے خارج کر دیا. یہ قابل قبول نہیں, کوئی انڈیا کہے اس کی مرضی ہے, کوئی ہندوستان کہے وہ اس کی مرضی ہے, کوئی بھارت کہے وہ اس کی مرضی ہے. اور عرب والے نہ ہندوستان کہتے ہیں, نہ انڈیا نہ بھارت, وہ کہتے ہیں الہند. تین طرح کے ممالک ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے فیڈرل یعنی وفاقی, ایک ہوتا ہے کنفیڈرل یعنی اتحادی, ایک ہوتا ہے یونین. کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں یہ فیڈرل ہے کیا؟ وفاقی نہیں. یہ کنفیڈرل ہے کیا؟ اتحادی نہیں. یہ ملک یونین ہے. اب اگر میں ان تینوں لفظوں کی تشریح کروں تو بہت وقت لگے گا. آپ کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ آپ جس ملک کے باشندے ہیں وہ نہ فیڈرل ہے نہ کنفیڈرل ہے, وہ کیا ہے؟ یونین ہے. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اس کا کوئی صوبہ, اس کا کوئی راج اس سے الگ ہو ہی نہیں سکتا, جبکہ علیحدگی کے امکانات ان ممالک میں ہوتے ہیں جو فیڈرل ہوتے ہیں یا کنفیڈرل ہوتے ہیں, وفاقی یا اتحادی. وہاں کے صوبے الگ ہو سکتے ہیں. ہمارے ہندوستان کا آئین جنہوں نے لکھا ہے ان کی نظر
न जाने कितनी बालिग थी, उन्होंने कहा कि हम अपने मुल्क को आजादी पर यह मुल्क तैयार हुआ है, इसका आईन तैयार हुआ है, उस आईन में इसको दर्जा दिया गया है यूनियन का, तो हम और आप इस यूनियन वाले मुल्क में हैं। यहां जो आपके मूल अधिकार हैं, जो आपके यहां इंसानी हुकूक और जाती हुकूक हैं, वो किसी इंसान से क्यों मालूम करते हो? खुली किताब आपके पास आईन हिंद की शक्ल में मौजूद है, उस आईन हिंद में आपके सारे हुकूक लिखे हैं। उन हुकूक को जब आप पढ़ेंगे तो बड़ा सुकून मिलेगा, बड़े हुकूक आपको मिले हैं, और आप ही को क्या, यहाँ के हर बाशिंदे को हुकूक मिले हुए हैं। उन हुकूक का इल्म हासिल करना ये वतन से मोहब्बत की अलामत है। अगर किसी इंसान को वो आईन और वो कवानीन ही मालूम ना होंगे तो कानून का उल्लंघन करेगा, और उसे नहीं मालूम कि वो कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा है, और वहीं से बगावत पैदा हो जाएगी और वहीं से शरारत पैदा हो जाएगी। अपने वतन से मोहब्बत का तकादा तो ये है कि सबसे पहले अपने वतन के उस आईन को और अपने वतन के उस कानून को जो यूनियन के हवाले से मुरतब किया है डॉक्टर अंबेडकर ने, हम उसको पढ़ें और समझें ताकि हमारे वतन से हमारी मोहब्बत सच्ची हो जाए। उस आईन को पढ़े बगैर मोहब्बत के दावे खोखले रहेंगे और न जाने जबान से कैसा बयान निकल जाएगा जिसकी वजह से अमन अमान को खतरा लाहिक हो जाएगा। सारा पढ़ेंगे तो आप ही वकील बन जाएंगे ना, सारा ना पढ़िए, बाद में पढ़ते रहना, फिलहाल वो चैप्टर पढ़ लेना, उन दफात को पढ़ लेना जो आपसे मुताल्लिक हैं, क्योंकि आपको उस आईन में जो हुकूक दिए गए हैं एक मखसूस मजहब के ताबेदार होने के नाते आप पहले उन हुकूक को तो पढ़ें ताकि मालूम हो कि हम कितने अच्छे मुल्क में रह रहे हैं। आपको अंदाजा नहीं कि आप कितने अच्छे मुल्क में हैं। बड़ा हसीन है हमारा मुल्क, बड़ा खूबसूरत है हमारा मुल्क, सोना उगलता है हमारा मुल्क, सोने की चुड़िया है हमारा मुल्क, बड़ी खूबियां हैं हमारे मुल्क की जिसमें हम और आप रह रहे हैं। बाहर निकलेंगे तब जाके इसकी कदर आपको मालूम होगी। चंद लोगों की शरारतों की वजह से हमारे मुल्क को खराब नहीं कहा जा सकता, मुल्क बहुत अच्छा है, इसका आईन बड़ा मजबूत है। अब कुछ लोग अगर जुल्म पे आमादा हो जाएं, ज्यादती पर आमादा हो जाएं, कत्ल गारत गई पर आमादा हो जाएं, ये मुल्क नहीं लोग कर रहे हैं। मुल्क आपके साथ में जो करेगा वो वही करेगा जो आपके लिए आपके आईन में आपके हुकूक दर्ज हैं। वतन से मोहब्बत के लिए क्या जरूरी है कि आप हिंदुस्तान के आईन को पढ़ें और समझें। हिंदुस्तान से मोहब्बत का एक तकाजा ये भी याद रखिए कि मुल्क की सालिमियत बरकरार रहे, इसके लिए जितनी आप कोशिश करेंगे ये आपकी मोहब्बत का सबूत होगा कि वाकईतन आप अपने मुल्क से मोहब्बत रखते हैं, क्योंकि आप इसकी सालिमियत को बरकरार रखना चाहते हैं। और वो लोग यकीनन मुल्क के गद्दार हैं जो यहाँ की सालिमियत को खतरे में डाल रहे हैं। और हुब्बुल वतनी का एक तकाजा ये भी है कि वतन की हर चीज से मोहब्बत हो। बाल सीधे करने हैं, कंघा चाहिए, बोले यहां क्यों खरीदें, अमेरिका जा रहे हैं वहीं से ले आएंगे कंघा, इनकी कैसी मोहब्बत है वतन से। कपड़े, सूरत में बड़े अच्छे अच्छे कपड़े बनते हैं, मुंबई में बड़े अच्छे अच्छे कपड़े बनते हैं, कहा कि यहां क्यों खरीदें, थाईलैंड जा रहे हैं वहीं से ले आएंगे, कैसी मोहब्बत है आपकी वतन से। वतन से मोहब्बत का तकादा यह है कि यहां की हर चीज से मोहब्बत करो और यहां की बनी हुई चीजों से अपनी जरूरियात को पूरा करो। इसके पीछे बड़ा फलसफा है, जब आप यहां की चीजों को खरीदेंगे तो वो चीजें यहां ज्यादा बनाई जाएंगी, और जब वो चीजें बनाई जाएंगी तो यहां के बाशिंदों को रोजगार मिलेगा, उनकी जिंदगियां खुशहाल हो जाएंगी, उनके बच्चों को काम मिलेगा, उनके घर भी अच्छे हो जाएंगे, उनके दर भी अच्छे हो जाएंगे, उनके बच्चों को अच्छी तालीम भी जाएगी। यहां की बनी हुई चीजों को तरजीह दो, इल्ला ये कि अगर वो कोई चीज यहां मिलती ही नहीं है तो मजबूरन बाहर से मंगाओ और कोशिश करो कि वो चीज हमारे यहां तैयार होने लगे। ये हुब्बुल वतनी का तकाजा है। हुब्बुल वतनी का एक तकाजा ये भी है कि जो यहां का आईन है, जो यहां का कानून है, उसकी पैरवी करें, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारें। आपका मजहब कानूनी हक है, उसमें कोई इंटरफियर नहीं कर सकता, लेकिन हम और आप दारुल आहद में हैं,
यूनियन है ना, दारुल अहद में हम और आप हैं, और दारुल अहद का मतलब यह है कि यूनियन ने जो अहद हमसे लिया है कि तुम्हें इस आईन हिंद के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है, तो फिर हम अपनी जिंदगी उसी आईन के मुताबिक गुजारें जो हिंदुस्तान का आईन है। आपका मजहब मुकम्मल महफूज है, आप अपने मजहब के मुताबिक जिंदगी गुजारें, मजहबी और मुल्की जिंदगी गुजारेंगे मुल्क के आईन के मुताबिक। यह हुब्बुल वतनी का तकाजा है। और एक अच्छे शहरी, एक अच्छे हिंदुस्तानी बनकर जिंदगी गुजारने का मौका हमें मिलेगा, सुकून वाली जिंदगी मिलेगी, अमन अमान के साथ में रहो, टेंशन फ्री जिंदगी गुजारने के आदी बनो, अल्लाह रिज़्क़ हलाल जो अता करे मेहनत के नतीजे में उसको खाओ, चोरी डकैती कत्ल गारत गरी जेब तराशी जो कुछ भी गलत काम है सबको छोड़ो, हलाल रोजी खाओ, हलाल रोजी अंदर जाती है तो नूर पैदा हो जाता है, हराम रोजी अंदर जाती है जुल्मतें पैदा हो जाती हैं, तारीखियां पैदा हो जाती हैं, फिर इंसान गुनाहों के लिए आमादा हो जाता है। हालांकि यहां हुक्म था सिर्फ हलाल गिजाएं इस्तेमाल करना, हराम गिजाओं से अपने आप को बचाना, हलाल खाओगे तो नूर पैदा होगा, और नूर पैदा होगा तो नमाजों का शौक पैदा होगा, नूर पैदा होगा तो रोजों का शौक पैदा होगा, हलाल गिजाएं खाओगे अंदर नूर पैदा होगा, जकात देने के लिए तैयार हो जाओगे अंदर से, और हज का शौक अंदर बढ़ने लगेगा, इंसानों की खिदमत के लिए आप आगे होंगे, क्योंकि हलाल कमाई खाई है, हलाल गिजा खाई है, नूर ही नूर है तो अच्छे कामों की तौफीक मिलेगी, हराम गिजाएं खाई हैं, जेब तराश के खाना खाया है, जेब तराशी करके चोरी करके डाका डाल के ऐसा खाना खाएंगे तो अंदर तारीखियां पैदा होंगी, जुल्मतें पैदा होंगी, अंधेरे पैदा होंगे, फिर बुरे काम करने का शौक पैदा होगा, जिना कत्ल गारत गरी और बुरे काम करने का अंदर जज्बा बेदार होगा, क्योंकि गिजा हराम खाई है। इसलिए एक अच्छे शहरी बनने के लिए, एक अच्छे मुल्क के बाशिंदे बनने के लिए और वतन से अच्छे मुहिब साबित करने के लिए हमें और आपको अमन अमान बाकी रखने और मुल्क की सालिमियत के लिए हर मुमकिन कोशिश करनी है। अल्लाह मुझे और आपको कहने सुनने से कहीं ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए।